बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी एच बी न्यूज़ में खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, महकमा अनहार की काली भेड़ों की मिली भगत से ज़िला रहीम यार खां की नहरों से पानी चोरी की वारदातें ज्यों की त्यों जारी हैं और यहां से बड़ी मकदार में पानी चोरी किया जा रहा है, जिसकी वजह से टेल के काश्तकार खासी परेशानी में मुबतला दिखाई देते हैं। रुकनपुर के साथ साथ कोर सुमाबा, पल्लू शाह, चक अब्बास और दीगर इलाकों में नहरों से पानी चोरी का सिलसिला ज्यों का त्यों जारी है। नहरों से पाइप लगाकर और ट्यूबें लगाकर बड़ी मकदार में पानी चोरी किया जाता है, जिसकी वजह से टेल के काश्तकारों को बड़ी परेशानी होती है और उन तक पानी नहीं पहुंच सकता। महकमा अनहार के अफिसरान खामोश तमाशाई का किरदार अदा कर रहे हैं। ज़ेर नज़र वीडियो में टेल का एक काश्तकार मजबूरन पानी चोरी किए जाने वाली जगह सगाफ को पुर कर रहा है। आइए उनसे बातचीत करते हैं। अपना पहले लेना गए ट्यूब, ट्यूब लावण के बावजूद नहर का मतलब सुकण दी, अपना पहले सुकी है नहर, जिमें नहर सुकी हो मैं अपना रकबा पिला गया गट्टी की लोहड़ी दे गए पिया। हूँ तीजा दफा असं बधी से वला लोड़ वे बधे तू वला लोड़ वेंदी है, अल्लाह जान मतलब हूँ जमीन जम सतार दी है मुश्तादार है रही है वो पे अपना वो आदि था मतलब लोहड़ी से वेंदे पे। एक मुकू देख दे माल वाला वो आते जो मैं खुद रिठे लुड़न का पाया अमला चुप कि बैठे जा अमला को पता करें कोना कोना कोई परवाह करनी सुनो को लुड़ी पिए तो लुड़ी पिए बस अपना एस डी ओ तक तो गल पुजे था मेरा सोना कुछ से होता एस डी ओ का मतलब है जरा महकमा जरा बेलदार है जरा मतलब उन्हें कोई परवाह करनी लुड़ी पिए तो लुड़ी पिए बस देखो सुनो ये हालात हो सही सही पैसे गिनते उनको पता है। मेरे ना गुलाम यासी ने रस्ते तंग शाहन चुले उन्होंने रस्ता बंद है वो तंग है सारा कबा जरा है ना पानी वो तुम खुद देखो जी क्या हालात है मतलब बद बद त्रीजे दफे तंग थी गये जमींदार टैल आए बया कोई जाहिर कर टैल आए जे मर गए ट्यूबा ही लग ट्यूबा हर जहाँ ट्यूबा लेना लगती है अगू लगती है अगू लगी जगह ट्यूबा लगती है पैसे को बगैर सही में कहीं ताकत है अगर हुकूमत ना रले तो चोरी जरा थी नहीं सकता असा कोई अमन अमन जानू अमन थी भी असरा कोई मेहरबानी करे कोई महकमा मेहरबानी करे हुकूमत से तमाम। नाजरीन, हमारी बार बार निशानदेही के बावजूद भी महकमा अनहार के अफिसरान खामोश तमाशाई का किरदार अदा कर रहे हैं।